वो कार भैरव से 2 किलोमीटर जब जाएंगे ना तब पड़ेगा। अपनी आत्मा सुनिए, शुद्ध होनी चाहिए, बस ये बात है। बस आज बाबा का बर्थडे है। अच्छा, बोलिए। आज बाबा का आदि भैरव और गट्टू भैरव का बर्थडे है आज, मतलब जन्मदिन। काफी मतलब स्नेह मिलना चाहिए जी। अभी रात को 8 बजे के बाद कार्यक्रम शुरू होगा जो 2 बजे तक चलेगा। रहिए, आनंद लीजिए, मजा लीजिए। ठीक आएंगे। अभी हम समाचार पढ़े थे सर, फोटो खींचना वर्जित बता। अभी हमारे प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने भी इच्छा जताई है यहाँ दर्शन करने का। वो करने वाले हैं निमाणीकरण, मतलब इसको पूरा तोड़ के बनवाने वाले हैं। अच्छा, तभी मतलब 2-3 साल लग जाएगा। इसी का नंबर है लगा हुआ है, कभी भव्य बनेगा आप लोग की दया से, बाबा की दया से। बाबा की कृपा से सब कुछ अच्छा ही होगा। बाबा की दया से भक्त आप लोग ही है ना, कि आप लोग की कृपा